मित्रों नमस्कार। जैसा कि सभी को पता है, सर्दी का मौसम चल रहा है, शाम हो गया है। खांसी तो खांसी के लिए आप लोग एक कफ कुठार रस लीजिए वैद्यनाथ कंपनी का, और इसको पाउडर बना लीजिए। टैबलेट में आता है, पाउडर बना के करीब एक मटर के दाने के बराबर इसको लीजिए। पतंजलि हनी को लीजिए और इसको जो है कि इस दोनों को एक ही में मिक्स करके जो है कि सुबह शाम चाटें। कैसी भी खांसी हो, एकदम रामबाण औषधि है मित्रों। आप लोग इसका लाभ उठाएं। इसके बाद हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें मित्रों। हमारा जो भी नॉलेज था, जो भी अनुभव था, मैं आपको बताया। धन्यवाद। ठीक है।